किसी के पैरों में गिरकर जीना हमें नहीं आता। रहना है तो साथ साथ रहो, वरना औकात में रहो। कोई कितनी भी कर ले साजिशें, फिर भी मेहनत का इरादा है। अजी कोई कितनी भी कर ले बेईमानी, फिर भी मेहनत का इरादा है। और जलने वाले क्या उखाड़ लेंगे, हमारे चाहने वाले ज्यादा है। किसी के पैरों में गिरकर